जय श्री कृष्ण। आज हम बनाएंगे जिंजर कैंडी। अभी ये सीज़न के अंदर सबको ज़्यादातर सर्दी खांसी का प्रॉब्लम रहता है, तो उसके लिए जिंजर कैंडी की रेसिपी बहुत अच्छी लगती है। मुझे भी गला ख़राब था, तो मुझे ये जिंजर कैंडी से बहुत राहत मिली है, तो मैंने भी आपके लिए ये जिंजर कैंडी की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो चलो रेसिपी शुरू करते हैं। चलिए फ्रेंड, आज हम बनाएंगे जिंजर कैंडी, बच्चे और बड़े लोग के लिए, सर्दी के लिए स्पेशल। मुझे भी अभी आप देख ही सकते हो कि आवाज़ मेरी एकदम बैठी हुई होती है, तो मैं जिंजर कैंडी से मुझे बहुत फ़ायदा हुआ है, तो मैंने आपको रेसिपी शेयर किया है। तो पहले मैंने जिंजर को इस तरह से डायरेक्ट गैस पर सेक लिया है। पहले मैं सोचती थी कि आपको रेसिपी शेयर करूं कि नहीं, मगर मुझे इससे बहुत फ़ायदा हुआ है कि जिंजर कैंडी खाने से मेरा आवाज़ भी थोड़ी खुल गई है और सर्दी में भी कहीं ज़्यादा परेशानी से दिक्कत करना बंद कर दिया था, तो मैंने आपसे शेयर किया है। तो मैंने यहाँ पर जिंजर को अच्छी तरह से सेक लिया है। इसके बाद उसको इस तरह से हम थोड़ा ठंडा हो जाए, इसके बाद ऊपर की ब्लैक स्किन होती है वो निकाल लेंगे। अभी वातावरण चेंज होने लगा है, तो सबके घर पे ये प्रॉब्लम तो रहने वाली ही है सर्दी की। तो इस तरह से मैंने निकाल कर धो लिया है और उसको अब मिक्सर जार के अंदर काट लेंगे छोटे छोटे पीसों में। थोड़ा ब्लैक हेड्स रह जाएगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है। इस तरह से मैंने काट लिया है और उसकी हम प्यूरी बना लेंगे एकदम मस्त तरीके से। तो आप देख सकते हो मैंने इस तरह से उसकी पेस्ट बनाकर तैयार कर ली है। तो इस एक पैन के अंदर जिंजर की हम पेस्ट ऐड कर देंगे। जिंजर की पेस्ट ऐड कर दी है मैंने, और इसके अंदर हम सामने गुड़ ऐड करेंगे। जिंजर हमने जो जितना लिया होगा उससे डबल गुड़ लेना है हमको। मतलब कि 1 कटोरी जिंजर की पेस्ट हो तो हमको 2 कटोरी गुड़ लेना है। और उसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से हमको मिक्स करना है। आप देख सकते हो एकदम गैस की फ्लेम मीडियम रखना है और उसको अच्छी तरह से मिक्स करते रहना है। दोनों चीज़ों अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, उसके बाद हम उसके अंदर स्वाद अनुसार सॉल्ट ऐड करेंगे और थोड़ी सी हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, क्योंकि हल्दी से भी हमारा गला एकदम क्लीन होता है। तो हल्दी भी हमारे लिए बहुत अच्छी होती है इस टाइम पर, इसके लिए मैंने हल्दी भी ऐड किया है। तो उसको एकदम मस्त तरीके से पकने देना है गुड़ को, कि हमारी चिक्की बनकर तैयार होती है ना गुड़ की, इस टाइप का हमारा बैटर होना चाहिए। तो मैंने पानी के अंदर ऐड करके डाला है। तो आप देख सकते हो कि हमारा गुड़ अभी टाइट नहीं हुआ है, इस तरह से हो रहा है। तो हमारी चाशनी अभी तैयार नहीं है गुड़ की, अभी 2 मिनट हम ज़्यादा पकाएंगे और चिक्की जैसा फॉर्म हमको इसका लेना है। तो इस तरह से मेरा चिक्की का फॉर्म आ गया है। तो मैंने इसको प्लेटफॉर्म के नीचे थोड़ा सा घी लगाकर इसके ऊपर ऐड कर दिया है और उसको इस तरह से थोड़ा थोड़ा इस मिक्स करते करते ठंडा कर लेंगे पहले। इसकी हमको कैंडी बनानी है, तो पहले उसको
ठंडा करेंगे। हाथ लगा सकते हैं हम, इतना ठंडा करना पड़ेगा पहले। तो आप देख सकते हो कि इतना ठंडा हो गया है कि हम हाथ से उसको छू सके। तो अब हम इसको इस तरह से खींचकर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से खींच कर हमको इसका कलर ही चेंज कर देना है। आप देख सकते हो कि उसका कलर चेंज होने लगा है कैंडी का। ये खाने में भी बहुत मस्त लगती है, तो बच्चे को भी ऐसा लगेगा कि ये चॉकलेट ही खा रहे हैं। और ये सर्दी में भी बहुत अच्छी लगती है हमको। इस तरह से हम थोड़ा शेप दे देंगे उसको। शेप देने के बाद हम इसको कैंची की मदद से कट लगा देंगे। और इस तरह से कैंडी बनाकर तैयार कर लेंगे। आप थोड़ी देर 5 मिनट ऐसे ही रखोगे ना, तो वो कैंडी जैसा ही सेम टू सेम कड़क भी हो जाएगी वो। और ये कैंडी को एक बाउल में ले लेंगे हम। इस तरह से हम रखेंगे तो थोड़ा चिपकने का डर रहेगा। इसके लिए इस तरह से कैंडी बनाकर मैंने ऊपर से थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर, अरारोट कोई भी थोड़ा सा स्प्रिंकल कर लेना। इस तरह से मैंने थोड़ा सा ऊपर स्प्रिंकल कर लिया है और उसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, तो वो कैंडी एक दूसरे से चिपकेगी नहीं। तो आप देख सकते हो एकदम मस्त बनकर तैयार हो गई है जिंजर कैंडी। आप भी घर पे ज़रूर ट्राई करना। एकदम मस्त सर्दी के लिए स्पेशल जिंजर कैंडी। मुझे कमेंट में बताना घर पे बनाकर कितने को ये कैंडी अच्छी लगी है और इससे आपको सर्दी में कितने को फ़ायदा हुआ है। चलिए फ्रेंड, मैंने मस्त मज़ा की, सबके लिए जिंजर कैंडी बनाकर तैयार कर ली है। तो इस रेसिपी पर लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और फॉलो करना मत भूलना। और आपको जो कैंडी की रेसिपी पसंद आए तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना और आप भी घर पे ज़रूर ट्राई करना। बाय बाय।